ऐसा क्यों है कि हम धरती से चांद सितारों को तो देख सकते हैं, लेकिन उन सितारों से आने वाली आवाज नहीं सुन पाते? चलिए आपको बताते हैं कि आखिर ऐसा क्यों होता है। अंतरिक्ष से आती है बहुत तेज आवाज, लेकिन धरती पर हमें वो सुनाई क्यों नहीं देती? आइए जानते हैं। अगर आप में सुनने की क्षमता है तो आप धरती के हर शोर को सुन सकते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि स्पेस से आने वाली आवाज आपको क्यों सुनाई नहीं देती? दरअसल बहुत समय तक वैज्ञानिकों को लगा कि स्पेस बिल्कुल शांत है, वहाँ कोई शोर नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है। अंतरिक्ष में कई ऐसे हिस्से हैं जहाँ शोर इतनी ज्यादा है कि आप उन्हें अगर सीधे सुन लेंगे तो लगभग बहरे हो जाएंगे। चलिए जानते हैं कि धरती पर अंतरिक्ष का शोर हमें क्यों सुनाई नहीं देता। कुछ दिनों पहले सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा था जिसमें कुछ लोग दावा कर रहे थे कि अंतरिक्ष से ओम की आवाज आ रही है। हालांकि ये पूरी तरह से फेक था। दरअसल जो आवाज आ रही थी वो ब्लैक होल से आ रही थी। अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा ने खुद इसका एक वीडियो ट्वीट किया था। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि कैसे ब्लैक होल से एक तेज ध्वनि निकल रही। एक्सपर्ट कहते हैं कि अंतरिक्ष की अपनी एक आवाज होती है। इसे ऐसे समझिए कि हवा विभिन्न गैसों का एक मिश्रण होती है और अंतरिक्ष में गैस के बहुत सारे बादल मौजूद है। ये गैस के बादल वाइब्रेट करते हैं और इसी से अंतरिक्ष में शोर होता है। अब सवाल उठता है कि अगर अंतरिक्ष में इतना शोर है तो फिर वो शोर हमें धरती पर सुनाई क्यों नहीं देता? इसके पीछे की असली वजह क्या है? ऐसा क्यों है कि हम धरती से चांद सितारों को तो देख सकते हैं, लेकिन उन सितारों से आने वाली आवाज नहीं सुन पाते? दरअसल इसके पीछे जिम्मेदार है अंतरिक्ष में वातावरण का ना होना। इसे ऐसे समझिए कि कोई भी ध्वनि हम तक तभी पहुंचती है जब उसे हम तक ले आने का कोई माध्यम हो। धरती पर वायुमंडल के माध्यम से ही ध्वनि हम तक पहुंचती है, लेकिन अंतरिक्ष में वायुमंडल नहीं है, इसलिए अंतरिक्ष की ध्वनि हम तक नहीं पहुंच पाती।